गांव के किनारे एक पुराना विलो का पेड़ था। उसकी टेढ़ी मेढ़ी शाखाएं जैसे कंकाल की उंगलियां रात के आसमान को छू रही थी। हवा पत्तों से सरसराती हुई गुजर रही थी। एक उदास सी आवाज। कहा जाता था वहां एक चुड़ैल रहती है। लोग विलो के पेड़ से दूर रहते थे, खासकर रात में। कहते हैं हवा में एक औरत की आवाज फुसफुसाती है, एक गाना सुंदर और भयानक। जो भी उसके पीछे गया वो फिर कभी नहीं दिखा। गांव वाले भी फुसफुसाते थे। वो एक ठुकराई हुई औरत की बात करते थे, एक जिंदगी जो उससे छीन ली गई। उसकी आत्मा अब चुड़ैल बनकर भटकती है, कुछ ढूंढ रही है। रात हो गई, विलो का पेड़ हिल रहा था, हवा फुसफुसा रही थी और कहीं से एक गाना शुरू हुआ। पहले धीरे से, फिर ऊंचा होता हुआ, खाली गलियों में गूंजता हुआ, एक उदास भूतिया धुन। गाना सुनकर रूह कांप जाती थी, बदन में सिहरन दौड़ जाती थी। यह गाना था हार का, धोखे का, एक प्यार का जो बेरहमी से छीन लिया गया। ये एक जादू सा करता था, लोगों को अपनी ओर खींचता था, आराम का वादा करता था, भूलने का मौका देता था। कई लोग गायब हो चुके थे, गाने से खींचे गए, रात में खो गए। उनका क्या हुआ कोई नहीं जानता। उनकी कहानियां धीमी आवाज में सुनाई जाती थीं। हवा में डर घुला हुआ था। गांव पर एक साया था। बुजुर्ग अपने बेटों को चेतावनी देते थे, विलो के पेड़ से दूर रहो। वो कहते थे इस आवाज को अनसुना कर दो। लेकिन जवानी में अक्ल कम होती है और गाने में एक ऐसी ताकत थी जिसका विरोध कम ही लोग कर पाते थे। चुड़ैल इंतजार कर रही थी। उसकी आवाज एक मोहक जाल, उसका दिल एक ठंडा सख्त पत्थर। हर खोई हुई आत्मा उसके बदले की आग में घी डालती थी, उसे उसके मकसद के करीब लाती थी। कहानी पुरानी थी, पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही थी। लोग कहते थे वो औरत बहुत खूबसूरत थी, उसकी आवाज भगवान का दिया हुआ एक तोहफा। उसने एक आदमी से प्यार किया था, सच्चा प्यार, लेकिन उसने उसे धोखा दिया। उसे विलो के पेड़ के पास बुलाया और मरने के लिए छोड़ दिया। मदद के लिए उसकी चीखें हवा में गुम हो गईं, उसके आंसू सरसराते पत्तों में खो गए। अब वो चुड़ैल बनकर भटकती है। विलो का पेड़ उसका घर, गाना उसका हथियार। वो आदमियों को लुभाती है, उन्हें फुसलाती है, फिर उन्हें चुरा लेती है। उनकी जान उसकी जान के बदले एक कभी न खत्म होने वाला गम का चक्र। कुछ लोग एक बच्चे की बात करते थे, एक जिंदगी जो उसकी मां के साथ अन्याय से छीन ली गई। लोग कहते थे इसी गम ने चुड़ैल के गुस्से को हवा दी, इसीलिए उसका गाना इतना ताकतवर था, इतना गम से भरा हुआ। सेक्शन 4, कौशिक एंड सुमिया, ड्रॉन टू द मिस्ट्री। कौशिक एक युवा कलाकार गांव में आया। कहानियों से विलो और चुड़ैल के रहस्य से खींचा चला आया। वो कहानी से मोहित हो गया था, उसके असली रूप को पकड़ने की ठान ली थी। सौम्या, एक गांव की लड़की, ने उसे चेतावनी दी। उसकी दादी चुड़ैल का शिकार हुई थी। उसने उससे जाने की विनती की, कहा कि वो एक और खोई हुई आत्मा न बने। लेकिन कौशिक नहीं माना। उसे विलो के पेड़ की तरफ खिंचाव महसूस हो रहा था, हवा में घुले हुए गम को समझने की चाहत। वो चुड़ैल की कहानी को पेंट करेगा, उसके दर्द को आवाज देगा। रात हो गई। कौशिक विलो के पेड़ के पास पहुंचा। वो गाना सुन सकता था, पहले धीमा, फिर तेज होता हुआ। ये मंत्र मुग्ध कर देने वाला, डरावना और फिर भी अजीब तरह से आकर्षक था। सेक्शन 5, द विचेस कर्स, अ मदर्स रिवेंज। जैसे ही गाना उस पर छा गया, कौशिक ने उसे देखा। विलो के नीचे एक आकृति धुंध और चांदनी में छिपी हुई। उसकी आवाज गम से भरी, गुस्से से भरी, एक असहनीय दुहक से भरी। लेकिन वो उसे नहीं बुला रही थी, वो उसकी गोद में बच्चे को बुला रही थी। सौम्या का बच्चा, उसका भतीजा, जिसे वो उस रात गोद में लिए हुए था। चुड़ैल ने हाथ बढ़ाया। उसकी आंखों में बुराई नहीं, बल्कि एक लालसा थी। तुमने उसे मुझसे छीन लिया, चुड़ैल फुसफुसाई। उसकी आवाज टूटी हुई थी। मेरा बच्चा, मेरी जिंदगी, मेरा जीने का कारण छीन लिया। अब मैं तुम्हारा छीन लूंगी। सच्चाई कौशिक पर बिजली की तरह गिरी। चुड़ैल सभी पुरुषों से बदला नहीं लेना चाहती थी, बल्कि अपने खोए हुए बच्चे को वापस पाना चाहती थी। उस धोखे से बने खालीपन को भरना चाहती थी जिसने उसे निगल लिया था। चुड़ैल का मकसद बदला नहीं, बल्कि एक मां का अटूट प्यार और अंतहीन निराशा थी। ये एक ऐसा खुलासा था जिसने मिथक को तोड़ दिया, एक दिल दहला देने वाली सच्चाई को पीछे छोड़ दिया।